So we just started with the pH concept, and I have told you the pH is negative log of H positive. And when the pH is 7, the solution is neutral and it will be show the green color. And as the solution will become acidic and acidic, it will become dark red here. Okay, and as it will become basic and basic, it will go from the blue and darkest blue, and hame violet bhi nazar aana shuru ho jata hai. Theek, so this is a pH paper. It is visible to everyone. Okay, bete. This pH paper, this consists of a red color here. This is acidic. And jab ye 14 pH hai, dekho, here it is written 14. The pH is 14, it is darkest blue. Okay? So we'll do certain experiment to see how much acid is a strong one. And how is the acid is a weak one. So this pH paper look like this. We'll pull out one of the paper from this. And this is the strip to compare the color that it is an acid or a base. So I am taking HCl. You can read out, it is dilute hydrochloric acid. This is my pH strip. And I am putting a drop over it. You can see the color, that is dark red. Because the acid is a strong one, bete. See, the color of the pH strip become the dark red. As the acid is a strong one. If it had been a base, the color will be other one. I'll show you that also. Okay. So see how the pH strip is showing in the change in color. This is HCl. I am putting over here to show you again afterward. Now, this is acidic acid. You can see here, it should be visible in the camera. See CH3COOH. This is acidic acid I am taking, which is not as much as strong as an HCl. So I am putting a drop over it. Now see the difference in the color, bete. It is also changed into the orange one. If you see clearly, it is a bit orange in color. This clear to you? Let me add one more drop. So it will be more of the orange. It must be visible to you now. Okay, so see the difference. This is a strong acid which is dark red, and it is bit orangish in color because it is a weak acid, and this color was the previous one. Okay, so ye orange color ke patch aapko online nazar aa rahe honge. These are because the acidic acid is a weak one, and this HCl is a strong one. ओके सो देखो अगर लिटमस पेपर होता नो डाउट ये ब्लू टू रेड हो जाना था मगर हमें ये नहीं पता चलना था कि हमारा एसिडिक एसिड एक वीक एसिड लिया है या हमने स्ट्रॉन्ग एसिड लिया लेट अस सी आर बेस आल्सो सो अगेन आई एम टेकिंग वन पीएच स्ट्रिप एंड You can see here, I am taking NaOH. That is a strong base. How is this
solution is made, like with HCl and sulfuric acid is already present in the liquid form and they are diluted. Base NaOH is present in the form of pellets, chhoti-chhoti goliyan hoti hain. And I am putting CNaOH over it. You can see the dark brown color coming, or dark blue color coming here. See, this is a dark blue. That is why I am saying, while it is written in your books, but it is the darkest blue we are always getting. Like this. And so as the pH strip is showing over here. Just see, 14, that is the darkest blue like this. Okay? Now, here the label is not there. But the base I am taking now, it is a sodium carbonate. That is a weak base. Again, I am taking a strip of pH. And putting over a weak base, that is a sodium carbonate. Okay. So it is becoming so much dark. I think it is not a, it is not giving me a sodium carbonate. It might be NaOH. It is again bete NaOH. See the dark. Okay. So this is the base colors. And this is the acid. See the difference? You can find out the difference between a base and an acid with the help of a universal indicator. This pH paper is also known as universal indicator, means it indicates any kind of acid or a base. So it is also known as a universal indicator. Like, I want to show you the neutral one also. I am taking a water and I am putting a pH paper into it. So you can see the color, it is greenish, bit greenish. It is bit greenish if it is visible to you. See, at the end, green color aapko acche se nazar aa raha hoga. This is of a neutral solution. तो जैसे जैसे बेसिक बनता जा रहा है बेटे, इट विल गोइंग टुवर्ड्स द ब्लू. सी ब्लू, एंड दिस इज द ब्लू. आई कैन शो यू, इट इज शोइंग बिट वायलेट कलर ऑल्सो. जस्ट सी, दैट इज वाई आई थिंक दैट इज नॉट अ सोडियम कार्बोनेट, दैट ही हैज गिवन बाय द मिस्टेक NaOH ओनली. ठीक है, सो इट इज वायलेट इन कलर. सी, दिस इज ग्रीनिश एंड इज रेड. This is a strong acid. This is orange in color due to weak acid. See the difference in the color in the pH strips. So this is a universal indicator. It is indicating all the substance, either it may be a base or an acid or an or a water. So see the color difference. So four strips I am holding in my hand. Now you can tell me easily, the greenish one, the first one is a water, the second violet one is a base. Theek, dark red is of strong acid and orangish is a weak acid. So pH paper is a universal indicator. Okay bete, so this is pH. Now what is the function of the pH in our everyday life, starting from us only? Theek, agar hum apni baat kare to hum acidity ho jati hai na jab hum oily khana khate hain, hai na? Just we'll talk about and you will read from the book. So in our digestive system, I'll write the heading and you will do from your book only.
जब आप ओवर ईटिंग कर लेते हो या कईयों को वैसी एसिडिटी प्रॉब्लम हो जाती है जब उनके रिसेप्टर सही से वर्क नहीं करते, तो आपने देखा होगा बेटे जब हम द सेम वे वी आर नॉट सफरिंग फ्रॉम एज मच एज एसिडिटी प्रॉब्लम. सो जब हम ज़्यादा खा लेते हैं तो हमारी जो स्टमक में से ज़्यादा एसिड रिलीज होना शुरू हो जाता है, देन इट वेंट्स गो टूवर्ड्स अवर फूड पाइप, तो हमें जलन होती है, तो हम कहते हैं कि हमें एसिडिटी हो रही है. तो वी जनरली टेक इनो एंड डाइजीन एंड ऑल द थिंग्स. ठीक, दिस HCl इज बींग न्यूट्रलाइज बाई दिस इनो और डाइजीन बिकॉज दे आर माइल्ड बेसिस लाइक मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, दैट इज मिल्क ऑफ मैग्नीशिया. दिस इज, अगर आप डाइजीन वगैरह को पढ़ो वहां पे लिखा होगा मिल्क ऑफ मैग्नीशिया. तो दिट इज अ माइल्ड बेस, क्योंकि अगर हम, अच्छा अगर मैंने स्ट्रॉन्ग बेस क्यों नहीं खाया, HCl ले लूं, अगर मैं भी स्ट्रॉन्ग बेस खा लूं तो क्या होगा, मैं जल जाना अंदर से. क्यों? क्योंकि जब स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस रिएक्ट करता है तो हाई हीट ऑफ इंथैल्पी, बहुत ज्यादा एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो जाती है. इफ द रिएक्शन इज सो मच ऑफ एक्सोथर्मिक, आवर फूड पाइप विल बर्न. ठीक, व्हेन वी आर एक्सेसिव ईटिंग ऑयली फूड एंड ऑल द स्टफ वी आर टेकिंग दिस बेसिस डाइजीन और एल्कलाइजर्स. There are certain alkalizers are there on the market also to neutralize your acid, and these are weak bases. Okay, बेटे. In the same way, आपने, I'll give you one more example. आपने कभी देखा होगा जिनको बहुत ज़्यादा acidity की problem है तो doctor एक tablet भी देता है, जैसे Acilog, Pantoprazole, Lansoprazole. अब ये Eno क्या है और ये tablet क्या करते हैं बेटे? ये जो इनो और जो आप डाइजीन लेते हो वो हम जैसों के लिए है जिनको कभी कभी एसिडिटी होती है. जस्ट आज हमने ऑयली खा लिया एंड वी हैव टेकन डाइजीन एंड ऑल द स्टफ्स, बट द पर्सन विच इज सफरिंग फ्रॉम एन एसिडिटी, वो ड्रग्स जाके उस रिसेप्टर ऑर्गन पे जाके वर्क करती हैं कि आपकी एसिड का ज्यादा रिलीज ही ना हो. यस आदित्य. यस, गुड मॉर्निंग मैम. मैम मैंने पूछा था कि मैम जो लिक्विड वाली डाइजिन होती है मैम और जो टैबलेट वाली डाइजिन होती है मैम, उन दोनों में क्या फर्क होता है, मतलब जल्दी रिएक्ट और क्या होता है इसमें? वन इज यू आर टेकिंग द सॉलिड फॉर्म. जितनी आप सॉलिड फॉर्म में लोगे टाइम इज, वो आपको घोलने में टाइम लगेगा, सस्पेंशन में यू विल टेक अ स्पून एंड टेक इट एंड इट विल वर्क. बाकी और कुछ ज्यादा इतना फर्क नहीं होता, रिएक्ट दोनों सेम ही करती है. कन्वर्टेड इनटू द सस्पेंशन एंड वी आर टेकिंग इन द सॉलिड फॉर्म, दैट्स इट. ओके मैम, थैंक यू. लिक्विड फॉर्म में होगी वो जल्दी वर्क करेगी, काइनेटिक एनर्जी प्रिंसिपल. यस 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 बेटे. मैम यूनिवर्सल इंडिकेटर बनता किस चीज से है? अरमान अपना थोड़ा माइक पीछे करके बोला करो बेटे, योर वॉइस इज नॉट टू मच ऑडिबल, इट्स नॉट क्लियर. एक्चुअली ऑडिबल है, क्लियर नहीं. मैम पीएच कितनी, क्या कहते हैं, किससे बनता है पीएच? किससे बनता है पीएच? किसी से नहीं बनता बेटे. पीएच मैंने क्या बताया, पीएच हमें नेगेटिव लॉगरिथम ऑफ एच प्लस होती है. जैसे जैसे एच प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ती जाती है पीएच कम होता जाता है, जैसे जैसे एच प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन कम होती जाती है पीएच बढ़ता जाता है. मैम उसका पेपर क्या, उसका पेपर? पेपर दैट आई विल टेल यू आफ्टरवर्ड हाउ इट इज फॉर्म्ड. ये पूरा द केमिकल इज यूज्ड एक्सट्रैक्शन से सब कुछ इकट्ठा करके द केमिकल मेथड दे आर यूजिंग, आई विल सी टू इट. डेफिनेटली यू आस्क अ गुड क्वेश्चन टू मी, आई विल टेल यू इन द नेक्स्ट क्लास बेटे. ओके, वेरी गुड क्वेश्चन. ठीक है चलो, अब आ जाओ डाइजेस्टिव सिस्टम. तो डाइजेस्टिव सिस्टम में जो हम इनो एंड डाइजिन वगैरह लेते हैं बेटे, दे आर जस्ट टू न्यूट्रलाइज अवर एसिड. और जो वो खाली पेट लेने वाली मेडिसन हैं वो एसिड को न्यूट्रलाइज नहीं करती, वो एसिड को बनने से रोकती हैं. ठीक है बेटे. देन अवर टूथ डिके, नेक्स्ट इज टूथ डिके. अगेन हमारा जो टूथ है वो डिके होना शुरू क्यों होता है, जब हमारे माउथ में
जो पीएच है दैट इज बिकम अ बिट एसिडिक वन अगेन, ठीक है, व्हेन इट फॉल बिलो 0.5.5 तो हमारा टूथ को डिकी होना शुरू कर देगा. अगर हमने पीएच को बढ़ाना है तो वी शुड यूज बेसिक टूथपेस्ट, ठीक है, वी शुड यूज द बेसिक टूथपेस्ट कि वो जो एसिडिटी है जो हमारे माउथ में है आफ्टर ईटिंग सो मैनी ऑफ शुगर्स एंड ऑल, देयर इज अ डिग्रेडेशन ऑफ शुगर एंड फूड पार्टिकल्स इन अवर माउथ बाय द बैक्टीरिया एंड रिजल्ट इन द अबंडेंस अमाउंट ऑफ एसिड इन अवर माउथ. सो अवर बेसिक पीएच इन अवर सलाइवा दिस इज नॉट एन एसिडिक वन. ओके बेटे, अवर सलाइवा डजंट हैव दिस मच ऑफ पीएच. पीएच हमारा थोड़ा सा बेसिक होता है सलाइवा का, इट इज अबव 7. ओके, इट इज 7.8 नियरली. अब 7.8 से आप 5.5 लेके आओगे, मीठी मीठी चीजें खा के बैक्टीरिया वहां पे वर्क करेगा और एसिड शुगर जब डिग्रेड होगी तो एसिड प्रोड्यूस होगा, तो जो एसिड है उसके कारण हमारे टूथ क्या हो जाएंगे, डिके हो जाएंगे. ओके, तो हमें क्या यूज करना पड़ेगा, हमें बेसिक टूथपेस्ट यूज करना पड़ेगा कि इस एसिड को हम न्यूट्रलाइज कर सकें. ओके, हमारे टूथ में क्या बना हुआ है, दिस इज फॉर्म ऑफ कैल्शियम फॉस्फेट. दिस कैल्शियम फॉस्फेट गेटिंग ऑन डिसॉल्व व्हेन यू विल ईट मोर ऑफ द शुगर एंड मोर ऑफ द फूड पार्टिकल विल बी देयर. फूड पार्टिकल भी मेरे, देखो अगर आप वीट वगैरह खाते हो, दीज आर द कार्बोहाइड्रेट्स ओनली, दीज आर द शुगर्स ओनली, व्हेन दे विल ब्रेक डाउन दे विल प्रोड्यूस एसिड एंड व्हेन दिस एसिड विल वर्क ओवर अवर कैल्शियम फॉस्फेट देन डेफिनेटली इट विल डिग्रेड इट एंड इट विल गेट डिग्रेडेड, वी गेट टूथ डिके एंड टू न्यूट्रलाइज इट विल यूज अ बेसिक टूथपेस्ट. ओके बेटे, सो द पीएच शुड नॉट फॉल बिलो our saliva that is 7.8 nearby 7.8 if it will fall below aur hamari kya hogi tooth decay honi shuru ho jayegi. to jo normal ph hai talking about in human the normal ph is somewhat basic in nature it lies between 7 to 7.8 tabhi jab injection bhi diye jate hain to hamare jo injection hote hai bete our ph ke range mein diye jate hain. agar hum एसिडिक या ऐसे इंजेक्शन जो दिए जाते हैं तो हमारा ब्लड न्यूट्रलाइज हो जाएगा, इट विल हेल्प अवर ब्लड पीएच. तो वी शुड इंजेक्ट दैट काइंड ऑफ इंजेक्शन विच हैव पीएच अराउंड 7 to 7.8. ओके, फॉलिंग डाउन द पीएच बिलो दिस लेवल विल रिजल्ट इन द हार्मफुल इफेक्ट. सेम विद द रेन बेटे, रेन अगर रेन में You have asked yesterday also the question. अगर रेन है तो एसिडिक कब कहते हैं, जब द पी एच विल बी फॉल डाउन बिलो 5.6. जब पी एच नीचे चला जाता है तो जो आपका ताजमहल की येलोइंग हो रही थी बिलो 5.6 जाने के बाद वो कैल्शियम कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करेगा क्योंकि 5.6 जो है वो एसिडिक पी एच है. This is an acidic pH. Okay, it will fall down below, and this will result in mixing with our water, and we will drink. We will drink as an acid. It will go towards the in the wells in, on the plants. जो आपकी soil है, किसी soil acidic होती है, कोई basic होती है, तो हमें हमारी soil भी acidic हो जाएगी. तो अगर हमने इसको basic करना है, तो हम क्या डालेंगे? Calcium carbonate डाल देंगे, है ना? हम ऐसा स्प्रिंकल कर देंगे या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड स्प्रिंकल कर देंगे या कैल्शियम ऑक्साइड जो वाटर में जाके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड डालेगा. बारिश हुई, आपकी रेन एसिडिक होगी क्योंकि आपकी जो रेन है उसमें बहुत ज़्यादा पोल्यूशन थी, तो बिलो 5.6 बैठ गई, आपकी सॉइल एसिडिक होगी. अब सॉइल एसिडिक होगी, हमने पता कैसे किया? हमने पी एच देखा, ये ब्लू कलर का आ रहा था पेपर में कलर, तो हमने कहा ये तो हमारे प्लांट्स को नुकसान पहुँचाएगी, तो हम क्या करें अब इनका, हम बीच में बेस डाल दें. अब हमारे दिमाग में आए बेस कहाँ है, मार्केट गए हम चूना लेके आए कैल्शियम ऑक्साइड, उसको पानी में घोला, वो सॉइल के ऊपर स्प्रिंकल कर दिया, तो हमारी सॉइल क्या होगी, न्यूट्रल होगी. ठीक है, तो
तो पीएच जो चीजें पीएच है वो हमें ऑल अराउंड वर्क करने में हेल्प करती है। हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम में अगर एसिडिक ज्यादा हो जाए तब हम बेस ले लें, अगर हमारे माउथ में जाके टूथ डिके होना शुरू हो गया एसिड की कारण डिग्रेडेशन होगी, कैल्शियम फॉस्फेट की क्योंकि अगेन पीएच बिलो 7 गिर चुका है तब हम टूथपेस्ट वैसा यूज करना शुरू करें। इंजेक्शन लेने की टाइम हम ध्यान रखें कि इंजेक्शन शुड बी अल्कलाइन इन नेचर नॉट एसिडिक, क्योंकि अगर पीएच मैच नहीं करेगी इट विल अफेक्ट योर ब्लड। अगर आपकी एसिडिक रेन हो रही है तो यूज लेस व्हीकल्स एंड ऑल द स्टफ कि रेन एसिडिक कम हो, पॉल्यूशन पे वर्क करो। ठीक, अगर सॉइल एसिडिक हो रही है तो पुट सम बेस, सॉइल इज बेसिक देन पुट सम एसिड। ओके, नाउ देयर इज ऑल्सो अ सेल्फ डिफेंस मैकेनिज्म। अब हमें जब वास्प येलो भी काट जाती है, ठीक है, हनी भी आके ना हमें काट गई, तो हमारे अंदर वो डाल के जाती है फॉर्मिक एसिड। जनरली जो पुराने जमाने में थे ना वो खड़ा लेते थे एंड इट स्टार्ट रबिंग एंड रबिंग और हमारे वहां पे लगाते थे। अब देखो ये क्यों करते थे, कभी सोचा आपने? अब वी आर तो इंटेलिजेंट, हमने तो ये चीजें करनी नहीं है क्योंकि वी आर इंटेलिजेंट कि अगर हमें हनी बी ने काटा है और हमारे अंदर फॉर्मिक एसिड चला गया, हनी बी काटी फॉर्मिक एसिड चला गया, दैट इज ऑल्सो नोन एज मिथेनोइक एसिड। ठीक है, हम एज ए साइंस स्टूडेंट हम कहेंगे मम्मा घर में इनो है, मम्मा सोडियम बाइकार्बोनेट है, बेकिंग सोडा है घर पे, फटाफट जाओगे बेकिंग सोडा पानी में घोलोगे और लगा लोगे कि हमारे अंदर एसिड गया है तो हम बेस लगाएं। ठीक है, अब आपने कभी सोचा वो पुराने जमाने में आयरन रब करना और लगाना क्यों करते होंगे? कैन एनीवन? एज ए साइंस स्टूडेंट वी अंडरस्टूड why it is done, can anyone? No one? Might be bete, iron is a metal, iron is a metal, jab iron ko ragdenge wo charge ho jata hoga and wo electron deta hoga, so there is acid base, hum electron ki theory ke hisab se भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, बट एज अ साइंस स्टूडेंट्स केमिस्ट स्टूडेंट्स वी गॉट टू नो अबाउट दैट, हमें ये चीजें नहीं करनी, हमने घर पे देखना है कि बेकिंग सोडा कहाँ पड़ा है, इनो कहाँ पड़ी है, हम फटाफट वो लगा लेंगे क्योंकि इन इसके अंदर एसिड है, तो व्हाट शुड वी यूज, वी शुड यूज द बेस वन। ठीक, इन द सेम वे वन इज नोन एज नेटल प्लांट, that is a stinging plant, this also inject, nettle plant also inject this acid, that is formic acid. nettle plant ke saath mein hi ek dog plant grow karta hota hai jiske andar base hai, तो उसकी उसी टाइम इफ यू आर गोइंग फॉर वाइल्ड लाइफ सीज साइड्स और अगर कुछ काट गया तो आप ये समझना कि हमें नेटल प्लांट काट गया और आसपास देखना कोई और प्लांट तो नहीं है, तो फटाफट वो लगा के उसको लगा देना। ओके बेटे, गेटिंग माई पॉइंट? सो व्हाट इज द यूज ऑफ पीएच? डेफिनेटली इसमें से क्वेश्चन आता है, आवर बॉडी पीएच इज स्लाइटली बेसिक इन नेचर, it ranges to 7 to 7.8, we should inject, injections lene pH should be normal. Theek, in the same way there should not be acidic rain, if the pH fall down below 5.5 the rain is acidic, we should know how to control the acidic nature of the rain by less polluting it. If your soil is acidic you can use a base over it, if your soil is basic you can use the acid over it, and if you have eaten some extra things your acid will suddenly come into your food pipe, and to neutralize this acid we
we will use what we called as a base and definitely a base. देखो बेटे वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, किसी के ऊपर जब एसिड गिरता है तो आप पानी नहीं गिरोगे कभी भी. अब आप लैब में भी वर्क करोगे 11th 12th में, इफ एक्सीडेंटली, नो एक्सीडेंट मस्ट हैपन, इफ माइट बी एसिड गिरे तो नेवर एवर यूज वाटर, क्योंकि जब वाटर डालते हो तो वो डाइल्यूट बनेगा, है ना. जब कॉन्सेंट्रेटेड एसिड डाइल्यूट होता है तो रिएक्शन क्या होती है, एक्सोथर्मिक, तो वो और जलता है. तो कभी भी हम एसिड के ऊपर वाटर नहीं डालते. अगर कॉन्सेंट्रेटेड एसिड फॉल डाउन हो तो आपने ये भी नहीं करना कि हमने बेस उठा लेना है कॉन्सेंट्रेटेड, या हमने स्ट्रॉन्ग बेस डाल देना है, क्योंकि जब आप स्ट्रॉन्ग बेस डालते हो, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस न्यूट्रलाइज जब होते हैं तो बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज होती है. तो अगेन द रिएक्शन इज वेरी मच एक्सोथर्मिक, तो फिर से जलता है वो. जब हमारे ऊपर कभी भी एसिड गिरता है तो हम वीक बेस यूज करते हैं, लाइक सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट, क्योंकि जब स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ वीक बेस रिएक्ट करेगा उसको न्यूट्रलाइज भी करेगा और साथ ही इतनी एनर्जी रिलीज नहीं होगी. ठीक है बेटे, अब टॉकिंग अबाउट सेम इन द वाइस वर्सा, अगर बेस फॉल डाउन हो जाए, द स्ट्रॉन्ग बेस, यू विल नेवर यूज अ स्ट्रॉन्ग एसिड टू न्यूट्रलाइज. जितना स्ट्रॉन्ग एसिड जलता है उतना ही कॉन्सेंट्रेटेड बेस जलता है. वॉटर कभी नहीं डालोगे. When you are diluting an acid or a base, always the reaction is exothermic. जब हमने dilution करी थी acid की तो हमने यही सीखा था, to dilute an acid we will take water and pour a small small quantity of acid into it, not water into an acid. Okay? When there is a strong base fallen over, we'll take weak acid like boric acid. Okay, never ever you will use a strong base to neutralize with a strong acid. Like if we are taking Eno or Digene, these are the weak bases, not the strong one. Got the point? So the syllabus has been circulated and it will come to you. Again, so many parts being deducted. So we'll study according to that only now. Next is salt from their NaCl has been deducted. And the next chapter is no extraction. So you are again lucky one. So we'll meet on Monday. No, next Friday.